फाइनली ड्रीम पीआर आ गया डॉट एंड की से। इट वाज माय ड्रीम टू वर्क विद देम एंड या फिर पीआर मिलना बहुत ही बड़ी बात है। ये आप लोग के लिए छोटी सी चीज़ होगा बट मेरे लिए बहुत ही बड़ा चीज़ है। एंड ये मेरा फर्स्ट पीआर है इतने बड़ा ब्रांड के साथ एंड इतना बड़ा ब्रांड ने मुझे भेजा है। तो ये वाला ना वाटरमेलन सनस्क्रीन था, मैं एक्सेप्ट नहीं कर रही थी कि डॉट एंड की से आए। मैं सोच रही थी कुछ दूसरा ब्रांड से मेरा बात हो रहा था, तो मुझे पता नहीं था। बट ये देखने के बाद मैं इतना ज़्यादा खुश हो गई थी। एंड ये इसको अप्लाई करने के बाद ना स्किन पे बहुत अच्छे से ना कूलिंग इफेक्ट आ जाता है, स्किन हाइड्रेट और मॉइस्चराइज भी हो जाता है। इस समर इसको एक बार जरूर ट्राई करना है। अगर ये प्रोडक्ट है तो जल्दी से कमेंट करो, लिंक